अगर कभी जॉम्बी का हमला शुरू हो जाए तो बस भागना या घर में बंद हो जाना मत। बहुत से लोग घबरा जाते हैं और सोचते हैं कि उनसे लड़ना या इमारतों में छिपना उन्हें सुरक्षित रखेगा, लेकिन इससे आप फंस जाएंगे और संक्रमण बहुत तेजी से फैलेगा। तो इसके बजाय आपको क्या करना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। लेकिन अगर आप जॉम्बी नहीं है तो इसे साबित करें। लाइक बटन दबाएं, सब्सक्राइब पर क्लिक करें, फिर शेयर करें। और जब आप कॉपी लिंक पर टैप करेंगे तो ये अद्भुत चीज होगी। सबसे समझदारी भरा कदम है शहर से तुरंत निकलकर पहाड़ों की ओर जाना और चुप रहना, क्योंकि जॉम्बी को चढ़ाई करने में दिक्कत होती है और बिना भोजन के वे कुछ ही समय में पूरी तरह से मर जाएंगे।